हेलो मु शिवन आपण मानक स्वागत करुच्ची ओडी टेक रो एक न्यू वीडियो को। तो यही वीडियो रे माने किछटा पीसी रिलेटेड जानिबा पीसी रो कॉन्फ़िगरेशन आउ प्राइस जाकि हेल्पफुल रहबो गेमर्स एवं एडिटर्स मानक पय जे माने कि बिगिनिंग लेवल रो गेमिंग एंड एडिटिंग करबा को चाहुचती आउ कम प्राइस रे पीसी को बिल्ड करिया चाहती तांको मानक में खास करके ए वीडियोटी। तो एथिरे आम माने बजेट रखिचे 20 रु 30 हजार भितरे केउ केउ पीसी आमे बिल्ड करि परिबा आउ गेम आउ एडिटिंग पाई से जिनस ठीक ना ठीक नहीं से विषय किछटा जिनस जानिबा। तो चलतु स्टार्ट करवा। तो प्रथम पीसी जोटा रोचे तार प्राइस 20 रु 21 हजार भितर आपण मानक पड़िबो। तो आ भितर आपण माने प्रोसेसर लगे पारिबे AMD 3000G जार की प्राइस 5400 रु 5600 भितर रहइबो एवं मदरबोर्ड लगेबे गीगाहर्ट्ज रो A230M जार की प्राइस 5000 पाखापाखि रहइबो एवं रैम लगे क्रुशियल रो 8GB DDR4 रैम जार की प्राइस आपण मानक पड़ जो 14000 को 1400 टंका एवं SSD लगे WD रो 240GB जार प्राइस रही 1500 रु 1600 टंका भितर एवं पावर सप्लाई पे आम मैंने ये यूज करवा कि एंटिक रो 450 वाट रो PCU जार की प्राइस रही 1850 रु 1900 टंका भितर एवं कैबिनेट लगेबा एंटिक रो AX220 कवर कैबिनेट लागिबो जार की प्राइस से 3000 भितर रहिबो एवं आपण मानको ऊपर रहिला कि आपण माने मॉनिटर कोन आनिबे एवं कीबोर्ड माउस आपण रिलेटेड रहिला आपण माने केते पैसा रे सेटा आनिबे। जदि आपण मन चाहुचंदी कि मॉनिटर कीबोर्ड माउस रिलेटेड रे किसी वीडियो पई तो कमेंट करि पारंती मु से विषय रे भी किछटा इन्फॉर्मेशन आपण मानको प्रोवाइड कर देबी। तो नेक्स्ट जो पीसी आसुची तार प्राइस पाखापाखि 30000 रहिबो माने दीटा जाक अछि जोटा कि प्राइस 30000 टिके टिके ऊपर रहिबो। तो फास्ट जोटा होची तार प्रोसेसर आपण मान रखि परिबे Ryzen 5 R5 रो प्रोसेसर मॉडल नंबर हला 3400G जार की प्राइस रहिबो आपण मानको 10500 रु 11000 भितरे एवं मदरबोर्ड रहिबो MSI A302M जार की प्राइस रहिबो 4000 टंका। एठी आपण माने गीगारो भी लगे पारंती गीगारो भी भलो मदरबोर्ड्स आछी जार की प्राइस 5000 पाखा रहउची जदि आपण पाखरे पैसार सुविधा अच्छी एवं रैम लगे पारिबे G स्किल रो 8GB रैम जार की प्राइस 1800 टंका रहउची। SSD आपण लगेबे गीगाबाइट रो जार की प्राइस आपण मानकु पड़ी जिवो 1400 टंका 240GB रो एवं UPS लगेबे गीगाबाइट रो 4050 वाट रो जार की प्राइस 2000 कि 2500 भितर रहइबो एवं कैबिनेट लगेबे एंटिक स्पोर्ट्स जार की प्राइस रहिबो 27000 को 2700 टंका एवं नेक्स्ट जोटा आसुचे सेटा होचे सेही 30000 भितर रहइबो आपण मानकु। कैबिनेट जो कैबिनेट विषय कहूँ एंटिक रो स्पोर्ट्स रिलेटेड जति भी कैबिनेट अच्छी तार प्राइस आपण मानकु हार्डली 2500 रु स्टार्ट होगी 5000 6000 भितर बहुत भलो भलो गेमिंग कैबिनेट मिल जाव आपको CPU पे। तो आपण मान चॉइस कैबिनेट ऑप्शनल रहा आपण मैंने आपण हिसाब से किनी पारिबे। तो लास्ट जोटा रोचे तार कौन हो ना प्रोसेसर रोचे AMD Ryzen 5 रो 5600 5600G जार की प्राइस आपण मान पड़ जो 12 रु 12500 पाखापाखि टिके फ्लक्चुएट होचे। तो मुझे टिके बढ़े कि टिके कमे कि कहूचे प्राइस टाको। तो एबे आसीबो मदरबोर्ड रे आपण माने लगेबे गीगाबाइट रो B550M DS3H मॉडल जार की प्राइस आपण मानकु पड़ जिवो 9500 रु 10000 भितरे एवं रैम लगेबे आपण माने XPG A डाटा DDR4 8GB जार की प्राइस आपण मानकु पड़ जिवो 1800 रु 1900 टंका भितरे एवं SSD लगेबे एंटिक स्पोर्ट्स 690 Neo Pro NVMe जार 256GB जार की प्राइस आपण मानकु पड़ जिवो 1700 रु 1800 भितरे। UPS लगेबे गीगाबाइट रो GP550B80+ जार की आपण मानकु प्राइस पड़ जिवो 3800 रु। कैबिनेट एंटिक स्पोर्ट्स रो आपण जहाँ भी लगे पारे प्राइस तो मुझे कही देछि सेही 2500 रु 5000 भितर। तो आपण मानकु ए जो पीसी को बिल्ड करबा पे हेले हार्डली आपण मानकु 20 रु 35000 भितर खर्च हो माने 30-32 हजार भितर आपण मान ऊपर रहिला कि आपण मान 8
आउ केते अधिक बढ़ाई पारे जमीक SSD रहीगला 240 जोटा रही जाऊँ कि 250 ताको आपण मैंने बढ़ाई पारे 512 करें कि 1 TB करें आपण रहा से जिनस इवेन रैम भी आपण रहा जे आपण मैंने केती प्राइस रे आपको बिल्ड करेंगे कारण सब जिनस एबे जति मु कॉन्फ़िगरेशन कहली सेटा गोटे मीडियम रेंज रो कॉन्फ़िगरेशन जहाँकि आपण मारू नॉर्मली गेमिंग एंड एडिटिंग रे हेल्प करिवो। तो आठ जदि आपण हायर किसी एडिटिंग की गेमिंग करिया चाहछन ताहले आपण माने ए जिनस को बढ़ाई पारिबे। तो जदि ये इन्फॉर्मेशन गुरा को आपण मानकु भलो लागला तो लाइक करिवे, कमेंट करिवे, शेयर करिवे। जय जगन्नाथ, पीस आउट।